आया मैंने दो दिन मेरा लोग खुले नहीं गया मेरा चैनल पहले ना मेरा पैसे आने कर लूँ। नमस्ते जी, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल स्पैरो ट्रक ड्राइवर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चक्के ग्रीस कराने जा रहे हैं, आइए हम आपको दिखाते हैं। ग्रीस तो एकदम बढ़िया निकली है। लगता है टाइम टाइम से गाड़ी का चक्का ग्रीस होता रहता है भाई। अभी इन सब पुर्जों को धोया जाएगा। नहीं क्या लगता बियर पीनी चाहिए। हाँ क्यों ज़्यादा वो नहीं छोड़ना चाहिए। अभी इसको भी धोया जाएगा। रोड पे भाई जब कभी भी चक्का ग्रीस कराओ साथ के साथ केम की सफाई जरूर करवा दो। सारे पुर्जे हो गए साफ। अब भरी जाएगी इसमें मस्त वाली ग्रीस। भाई कभी भी चक्का ग्रीस कराओ हमेशा बढ़िया ग्रीस डालो। और आप लोग हमें बताना कौन सी कंपनी का ग्रीस बढ़िया होता है। मैं बता रहा हूँ ना हम लगेगा किसने कहा
कहाँ पे? मेरे घर का रास्ता नहीं आता। ये लो भाई, यहाँ पे चढ़ गई। ऐसा बात होगा तो मेरे को उसी टाइम उसी के सामने मेरे को बोल देगा। फिट। अब टायर लगाओ, हो गया काम खत्म। भाई प्लेट लग चुकी है, टायर चढ़ाना था, टायर भी चढ़ा दिया हमने। ये हो गया हमारा चक्का ग्रीस ओके रेडी। फर्स्ट क्लास हमारा चक्का ग्रीस हो गया। ऐसे चक्का ग्रीस होता है भाई। एक खुला है, बाकी बस होने वाला है। ये रह गया, वो रह गया, ये वाला हो गया चक्का ग्रीस, ये बाकी है। पूरी गाड़ी। थैंक यू, धन्यवाद हमारी वीडियो देखने के लिए।